हेलो एंड वेलकम बैक टू हमारी आपकी रसोई से। मैं वंदना। तीसरी लहर शुरू हो चुकी है और मौसम भी काफी तेजी से बदल रहा है। इस समय एक बहुत बड़ी समस्या हो रही है, वो है खांसी की। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ खांसी के लिए 2 घरेलू उपचार, काफी इफेक्टिव हैं। मेरी माँ खांसी में यही दिया करती थी। घर की किचन में ही मिलने वाले इंग्रेडिएंट से 2 क्विक एंड फास्ट रेमेडीज हैं। इसे बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो बहुत इजीली किचन में अवेलेबल होती हैं। ये है बड़ी इलायची, काली मिर्च, हल्दी और शहद। 4 बड़ी इलायची एक तवा या पैन में ले लेंगे और इसे मीडियम हीट पर अच्छी तरह भून लेंगे। इसको तब तक भूनेंगे जब तक कि इसके छिलके का कलर चेंज ना हो जाए और ये थोड़ा सा फूल भी जाएगी। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन बटन प्रेस करें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। देखिए, ये काफ़ी अच्छी तरह फूल गई हैं और इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब गैस ऑफ कर देंगे। इस गरम पैन में 8 से 10 काली मिर्च भी डाल देंगे। ये हल्के से ठंडे हो जाए तो इसमें से इसके दाने निकाल लेंगे। इन चीजों को एक खलबत्ते में ले लेंगे और इनको कूट लेंगे। इनका पाउडर सा बना लेंगे। हल्का दरदरा पाउडर ही चाहिए। हाँ, अगर आप थोड़ा ज्यादा बना रहे हैं तो आप इसे मिक्सर ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं। देखिए, इस तरह से दरदरा सा कूट लेंगे, क्योंकि अगर आप चाहें तो इसे थोड़ा सा ज्यादा बनाकर एक एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। अब इसमें से 1 टीस्पून एक बोल में ले लेंगे। इसमें ऐड करेंगे 1 से 2 पिंच हल्दी। हल्दी एंटीबायोटिक का काम करती है। और 1 टीस्पून शहद। देसी शहद लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब इन सब चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। बस अब इसे आप दिन में 3 से 4 बार आधा आधा चम्मच लेके चाट लीजिए। आप देखेंगे एक ही दिन में आपको कितना आराम आ जाएगा। खांसी के लिए काफी इफेक्टिव है। इसे आप 3 साल से बड़े बच्चे, बड़ों, किसी को भी दे सकते हैं। सभी के लिए बहुत इफेक्टिव रहेगा। बस थोड़ा सा क्वांटिटी का फर्क रखें। छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो 1/4 टीस्पून दें और जब बड़ों को दे रहे हैं तो एक बार में ½ टीस्पून दें। आइए अब दूसरी रेमेडी बताती हूँ। इसे आप 1 साल के बच्चों से लेके बड़ों तक किसी को भी दे सकते हैं। बहुत इफेक्टिव है। इसमें भी बस इस बात का ध्यान रखेंगे, बच्चों के लिए क्वांटिटी कम और बड़ों के लिए थोड़ी ज्यादा। तो मैं आपको बताती हूँ कैसे। ये देखिए, ये मैंने अदरक ली है। इसको अच्छी तरह से धो के छील लिया है। इसे ग्रेट कर लेंगे। ये देखिए, अब इसका हमें जूस चाहिए। तो इसका जूस निकालने के लिए कि मैंने एक साफ सूती कपड़ा लिया है, इसे एक बोल के ऊपर रख देंगे और इस अदरक को इसमें ले लेंगे। बस इसे इस तरह से पकड़ के कस के निचोड़ देंगे। ये देखिए कितने आराम से इसका जूस निकल रहा है। देखिए, ये तकरीबन 5 ml जूस है, एक जो हम खाने वाला चम्मच लेते हैं उसके बराबर। अब इसे एक छोटे पैन में ले लेंगे क्योंकि इसे हम गरम करना है। इसे हल्का गरम कर लेंगे। उबालना नहीं है, बस इसे हल्का गरम करना है। ये गरम हो गया है। इसे वापस इसमें ले लेते हैं। इसमें ऐड करेंगे 1 चुटकी हल्दी और 1 टीस्पून शहद। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे तुरंत ही देना है। हल्का गुनगुना जब होगा बस मिक्स करते ही तुरंत ही दे देना है। इसे बच्चे, बड़े, किसी को भी दिया जा सकता है। बस इस बात का ध्यान रखें, जब आप 5 साल से छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो इसकी आधी क्वांटिटी देंगे। आप देखेंगे बहुत इफेक्टिव होता है। बात का ध्यान रखें, इसे लेने के बाद आधे घंटे तक कुछ ना खाएं। मेरी भगवान से यही दुआ रहेगी कि आपको इनकी जरूरत कभी ना पड़े, लेकिन अगर जरूरत पड़ती है तो इन्हें जरूर से ट्राई करें और कमेंट करके जरूर से बताएं कि आपको इनसे कितना फायदा हुआ। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि औरों को भी फायदा हो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। हैव अ नाइस डे।